हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू कंचन शर्मा ब्लॉग्स। सो गाइस, आज है हिंदू काउंसिल की मीटिंग और मैं अभी यहाँ कृष्णा टेंपल में पहुँच चुकी हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग लेडीज़ के साथ, फन टाइम, गेम टाइम और बहुत सारी मन की बातें। सो लेट अस स्टार्ट अवर ब्लॉग। सो गाइस, मैं पहुंच चुकी हूँ मंदिर के हॉल में और आज की जो मीटिंग है वो है नवनाथ कम्युनिटी की तरफ से। हर बार किसी न किसी कम्युनिटी की तरफ से स्पॉन्सर होती है हिंदू काउंसिल की मीटिंग। सो आज की मीटिंग है नवनाथ कम्युनिटी की तरफ से। हिसाब किताब चल रहा है, गेम चल रही है, हिसाब किताब। हाँ, हम लोग अभी करके आए बस। सो गाइज, ये मीटिंग एंटरटेनिंग ही नहीं रहती है, बहुत कुछ सीखने के लिए भी मिलता है। सब लेडीज यहाँ पे देखिए कितनी खुशी से ये मीटिंग अटेंड करने के लिए आती हैं, क्योंकि बहुत कुछ लर्निंग प्रोसेस होता है इसमें। और मेरी सारी फ्रेंड्स जो है देखिए आ चुकी हैं। सबसे पहले होती है प्रार्थना, जिससे कि मीटिंग की शुरुआत होती है। Anything you want to check up or anything.
ડાયરેક્ટર બન્યા હતા અને એને હોસ્પિસ ચાલુ કરાવી હતી અને પછી એમાં ગવર્મેન્ટે થોડો પાર્ટ એટલો હતો. તો નીરુબેન જ્યારે ચેર ઉપર હતા, નીરુબેન પટેલ અત્યારેથી નૈરોબી વયા ગયા છે, ત્યારે હું સેક્રેટરી હતા, ટ્રેઝરર હતી તેની. તો આપણે 10,000 ફંડ ભેગું કરી બધા મેમ્બર્સને બધાએ થઈને, અને એમાંય આપણે એને ફર્સ્ટ ટાઈમ ડોનેટ કર્યા હતા રોકડા. તો એ આપણું નામે વિમેન્સ વિંગનું બોર્ડ ઉપર છે, ત્યાં જશો ને તો બધાય છે. હર્ષિદાબેન કરતા હોય છે, એમાં મિશાલે કહ્યું હતું, એવી રીતના બધાના નામ છે. મન કી બાત આપણું આ ગ્રુપ છે હિન્દુ કાઉન્સિલ વિમેન્સ વિંગ, મેઇન હિન્દુ ધર્મ. હવે આપણા ઘરમાં આપણે હિન્દુ ધર્મ વિશે આપણા છોકરાઓ કે આપણે કેટલું જાણીએ છીએ એ પહેલી આપણને ખબર હોવી જોઈએ. એનું પ્રાઇમરી શું છે? ઘણી વાર કોઈને પૂછે કે રામ કોણ હતા તો કોઈને ખબર ના હોય, કૃષ્ણ કોણ હતા તો ખબર ના હોય. પણ એ માટે આપણે આપણા બાળકોને એનું નોલેજ આપવું જોઈએ. ઘરમાં બેઠા હોય તો રાત્રે પણ ટીવી જોવાના બદલે ટીવી જુઓ, પણ પછી થોડોક ટાઈમ એનો કાઢો અને આપવું જોઈએ. હિન્દુ ધર્મ એટલે આપણો સનાતન ધર્મ છે, સૌથી જૂનામાં જૂનો ધર્મ છે. હિન્દુ ધર્મમાં એવું નથી કે કૃષ્ણ અને રામ જ આવે. આપણો જૈન ધર્મ પણ આવી શકે, સ્વામિનારાયણ ધર્મ પણ આવી શકે, હિન્દુ ધર્મ બધા ધર્મ આપણે લઈ શકીએ છીએ. માતાજીને માનતા હોય તો માતાજી પણ હિન્દુ ધર્મમાં જ આવી જાય. એટલે હિન્દુ ધર્મનું તમે આપણા ઘરમાં આપણે નોલેજ આવે જ બાળકોને ખબર પડે. એ ફ્યુચરમાં એમ ના થાય કે છોકરાઓને પૂછે રામ કોણ હતા તો કે તારા ભગવાન છે, પણ તને ખબર નથી. સનાતન ધર્મ હૈ. હિન્દુ ધર્મ મેં સ્વામિનારાયણ ભી આતા હૈ, જૈન ધર્મ ભી આતા હૈ. હમારે ઘર મેં હમે બચ્ચો કો હિન્દુ ધર્મ કા જ્ઞાન દેના ચાહીએ. હમ લોગ હિન્દુ હૈ, હિન્દુ કાઉન્સિલ કે અંદર કામ કરતે હૈ. તો હમારે ઘર પર બચ્ચો કો ના છોટે હો તબ સે હિન્દુ ધર્મ કા નોલેજ દે તો બચ્ચો કો પતા લગતા હૈ. નહીં તો કભી કોઈ પૂછે ઇનકો રામ કોણ હૈ, બચ્ચો કો પતા નહીં હોતા. કૃષ્ણ કોણ હૈ તો પતા નહીં હોતા. શંકર ભગવાન કો શંકર કોણ હૈ, શિવજી હું ઇસ શિવજી. જબ એ લોકો સ્કૂલ મેં જાતે હૈ ક્રિશ્ચિયન ધર્મ વાલા કોઈ પૂછતે હૈ કે રામ કોણ હૈ તો ઇનકો પતા નહીં હોતા. તો હમકો પહેલે સબ બચ્ચો કો છોટે હો તબ સે સિખાયા હો તો સબકો પતા રહેતા હૈ. હમારી રિલિજિયસ સ્ટોરી ભી ઇન્ટરેસ્ટિંગ હોતી હૈ. તો હમાર ઘર મેં બેઠે હો તભી કભી કભી બચ્ચો કો એસી સ્ટોરી દેની બોલની ચાહીએ, સિખાની ચાહીએ. ઓર પૂરે દિન બચ્ચે કહાં ગયે, ક્યા કિયા, યે ભી રાત કો પૂછના ચાહીએ. બચ્ચો કે કામ મેં ઇન્ટરેસ્ટ લેના ચાહીએ. સ્કૂલ મેં ગયે તો સ્કૂલ મેં કહાં ગયે, ક્યા કિયા પૂરા દિન બચ્ચો ને. ઇન લોગો કે ઇનમેં ઇન્ટરેસ્ટ લેંગે તો ઇન લોગો કો મજા આયેગા. પ્રોગ્રેસ કિયા, નંબર બનાએ, નંબર ટુ આયે, પૂછેંગે તો બતાએંગે. હમ અપને મોબાઈલ મેં ઓર ટીવી મેં બિઝી રહેંગે તો બચ્ચો કો એસા નોલેજ નહીં મિલેગા. તો હમકો એ દેના ચાહીએ હિન્દુ ધર્મ કા નોલેજ. ક્યા આપ સબકા ક્યા માનના હૈ? ઇસલિયે આજ હમને ક્વિઝ ભી એસી રખી હમારે ધર્મ કે ઉપર. જો
भी भगवान का नाम लेने बोले, जब काम पे जाओ, स्कूल पे जाओ, मंदिर में जहाँ रखा है उधर माथा टेक के जाओ तो चलेगा। ऐसा नहीं कि मंदिर के पास पड़ोसा डाल के बैठ जाओ, सभी को टाइम मिलता है। मम्मी पापा देख के कर लेते हैं, तुम लोग ऐसे करके निकल जाओ तो भी चलता है। और मंदिर जाना भी ऐसा जरूरी नहीं है, मंदिर के प्रॉब्लम मिलते तो हम बहुत सारे फेस्टिवल मनाते हैं तो मंदिर में आते हैं तो हमारे बच्चे को ज़्यादा नॉलेज मिल जाते हैं। लेकिन इंडिया में ऐसे मंदिर में हर रोज नहीं जाते। यहाँ हम देखते हैं कि केन्या में बहुत सारे फंक्शन होते हैं, तो ओसान में भी होते हैं, चना मंदिर में भी होते हैं, कृष्ण मंदिर में भी होते हैं, तो बच्चों को सारा नॉलेज मिल जाता है। कच्ची मंदिर में जाते हैं उधर भी उसका फंक्शन होता है, तो वैसे भी करना चाहिए। हमने देखा था ये कच्ची मंदिर में तो बड़ी बड़ी लेडीजों ने भी बहुत अच्छा पार्टी किया था। हाँ, मैंने ब्लॉग बनाया ना, बहुत बढ़िया किया उन्होंने, बहुत अच्छा किया था। आपने ब्लॉग देखा? हमारे बच्चे जब हम जब छोटे थे इंडिया में पढ़ाई करते थे तभी हमको श्रावण की स्टोरी आती थी पढ़ने में। आप सबको भी आती होगी, मालूम होगी, इसमें श्रावण अपने माता पिता की सेवा करता है। हमारे बच्चों को माता पिता क्या है वो भी पता नहीं होता, पेरेंट्स जानते हैं, पेरेंट्स। बच्चों को स्टोरी सुनानी चाहिए माता पिता हु इस माता हु इस पिता दे डोंट नो। तो हमको हमारी लैंग्वेज है पेरेंट्स की। जैसे आजकल हम अक्सर में भी देखते हैं तो बूढ़े माँ बाप को अनाथ आश्रम में डाल देते हैं, लेकिन जब ये लोग ने ऐसी स्टोरी सुनी हो तो इनको ऐसा नहीं होगा कि हम ऐसा करें। वेरी ट्रू। चलो ऑल द बेस्ट। यहाँ कौन है?
किशन भगवान किसको
दिया है, तुलसी में भगवान ने किसको प्रॉमिस दिया है? सो आज का जो गाइस कंपटीशन रखा गया था बहुत ही ज्यादा मतलब नॉलेज वाला था, जिसको जिस चीज की नॉलेज नहीं है अपने हिंदू के बारे में, हिंदुइज्म के बारे में, सो वो सारी नॉलेज आज हम लोगों को मिल रही थी। छोटी छोटी बातें हैं, छोटी छोटी लर्निंग्स है जो हमें सीखनी चाहिए और हम लोग भूल जाते हैं छोटी छोटी चीजें ही अपने धर्म के बारे में। सो इट वॉज वेरी रिफ्रेशिंग और हम लोगों की मेमरीज और जो सारी नॉलेज थी वो पूरी ताजा हो रही थी अपने ही रिलीजन के बारे में। लास्ट वाले दो भरत और शत्रुघ्न, लक्ष्मण और शत्रुघ्न, लक्ष्मण मजा आया क्विज खेल के। भगवान जी छोकरा होता है बताएंगे बात नाना की।
भरत सुमित भरत मंदोदरी ना भरत सो गाइज विनर टीम्स को प्राइज दिए गए और पिंकी की टीम थी विनर कंचन हरिया जी की और गाइज सेकंड टीम को भी जो सेकंड थे उनको भी प्राइज दिया गया। सो गाइज ये बहुत ही बढ़िया मतलब था प्रोग्राम, बहुत ही मजा आया हम लोगों को, बट मेरे को कुछ प्राइज नहीं मिला। सो दैट मीन्स कि मुझे अपनी नॉलेज को और भी ज़्यादा वो करने की ज़रूरत है और कुछ लर्निंग करने की ज़रूरत है गाइस। सो मुझे इतनी भी ज़्यादा नॉलेज नहीं है अपने धर्म के बारे में, सो इट्स बेटर कि हम लोग रीड करते रहें। और उसके बाद गाइस ये थी दूसरी गेम, इसमें भी जो आपको एकदम से गाना दिया गया वो गाना आपको एकदम से ही गाना था। सो ये भी बहुत ही लाइट जैसी मूड वाली गेम थी, हम लोगों ने बहुत ही इंजॉय किया गाइज। इसमें लेडीज आके इतना फन टाइम होता है और इतनी नॉलेज मिलती है, सीखने के लिए भी सबको मिलता है। सो ये हिंदू काउंसिल की मीटिंग ही नहीं रहती है, बहुत ही मतलब एवरीथिंग इज रियली ऑसम यहाँ पे कि आप आके बहुत सारी चीजें सीख के जाते हैं और बहुत ही फन टाइम भी रहता है लेडीज के लिए। और उसके बाद जो मजा आता है ये हर मीटिंग अटेंड करने का वो अलग ही रहता है। गाओ गाओ मुना गाना सीसा हो या टूटे जाता है चलते मेरे ये गीत याद रखो। सो गाइज ये था मेरा आज का ब्लॉग हिंदू काउंसिल की मीटिंग का। सो गाइज होपफुली आप लोगों ने इंजॉय की होगी आज की जो कंपटीशन था, और उसके बाद हम लोगों ने तो बहुत ही ज्यादा इंजॉय किया। और अभी घर में जाके सब लोग ये जो है रिवाइज करने वाले, अपनी नॉलेज को रिफ्रेश करने वाले हैं। सो गाइज कीप वॉचिंग कंचन शर्मा ब्लॉग्स। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो और गाइज इसके बाद होती है रिफ्रेशमेंट, मुझे थी थोड़ी जल्दी जाने की घर, तो जो रिफ्रेशमेंट्स यहाँ सर्व होती है वो भी बहुत ही अलग रहती हैं, बहुत ही टेस्टी रहती हैं। तो आज की जो रिफ्रेशमेंट थी वो बहुत ही डिलीशियस थी। तो मैंने जाके जब किचन में चेक किया तो यहाँ पे देखिए क्या बन रहा था गाइस। ये मुझे भी डिश का नाम नहीं पता, बट ये मंडाजी बना के और इसके अंदर फिर समोसे की स्टफिंग की गई और बर्गर टाइप में बहुत ही बढ़िया जो चीज़ थी
वो डिश थी आज की. सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट ब्लॉग में. कीप वॉचिंग कंचन शर्मा ब्लॉग्स. टेक केयर एवरीवन. बाय बाय.